बिल्ली नदी किनारे खड़ी थी, हाथ में बम। देखते हैं क्या होता है, और बम फेंक दिया। बूम! पानी से मछली नहीं, हजारों क्रैब्स निकले। बिल्ली बोली, वाह, फ्री का सी फूड, और सबको बाइक पर लाद कर घर ले आई। घर जाकर ग्रिल किया, फिर शेर और पांडा को बुलाया, भाई सी फूड पार्टी। तने में शेर और पांडा बिल्ली के पास पहुँचे, और इसी बीच आप भी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अगर आप भी अपने दोस्तों से दावत लेना चाहते हैं। तीनों ने चीयर्स किया, बियर उठाई और मजे से खाया।